أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. نحمده ونصلي على رسوله الكريم والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأزواجه وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الحكيم وفي واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعبدين. صدق الله العظيم. محترم ومكرم جناب الحاج حافظ محمد عمران یعقوب قریشی صاحب اور محترم مکرم جناب احمد صدیقی صاحب کو چیئرمین گلوبل نالج پارک اور محترم جناب فائز سلیم صدیقی صاحب پرنسپل نئی روشنی پبلک اسکول اور محترم جناب پروفیسر عارف صاحب سارو صدیق کالج بمبئی اور اسٹیج پر موجود جناب مولانا ابرار صاحب طلباء عزیز. سب سے پہلے میں ان تمام مہمانان مکرم کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنی بہت قیمتی مصروفیات سے وقت نکالا اور طلباء کی حوصلہ افزائی کے لیے یہاں تشریف لائے. ڈاکٹر مولانا مناظر احسن گیلانی کا نام آپ نے سنا ہوگا. علماء دیوبند میں ان کا ایک بڑا مختصر مقام ہے، بہت ہی اعلیٰ مقام کے وہ شمار کیے جاتے ہیں. مصنف ہیں بہت ساری کتابوں کے. انہیں کی کتاب ہے دیر القیم، کتاب مختصر سی ہے مگر بہت ہی کارآمد اور مفید. اس میں انہوں نے ایک بات لکھی ہے کہ 1857 کے اندر کہ جب ملک کے حالات بہت ہی ناگفتگو تھے، جن حالات کے اندر دارالعلوم دیوبند کا قیام عمل میں آیا، اس وقت ہمارے اکابرین اور ہمارے علماء کے سامنے دو راستے تھے، اور جو عموماً یہی دو راستے سامنے ہوتے بھی ہیں. پہلا راستہ یہ تھا کہ جو طوفان آیا تو پہلا راستہ یہ کہ ہمارے پاس جتنے کیل کانٹے ہیں ہم اس سے لیس ہو کے مقابلے کے لیے تیار ہیں. چنانچہ سب سے پہلا راستہ یہ اختیار کیا گیا اور تھانہ بھون کے اندر ایک مجلس ہوئی اور اس میں فیصلہ کیا گیا کہ انگریزوں سے مقابلہ کیا جائے گا اور جنگ آزادی میں بھرپور حصہ لیا جائے گا. وہ تاریخ آپ کو معلوم ہے، اسے دہرانے کی ضرورت نہیں. نتیجہ جو بھی رہا ہو، لیکن بہرحال کہ نہ صحیح آگ ایک آواز تو پیدا ہوگی سر کو سنگین چٹانوں سے جو مارا جائے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ طوفان کے گزر جانے کا انتظار کرو، بیٹھ جاؤ کنارے ہو کے بیٹھ جاؤ، جب طوفان گزر جائے تو پھر کوئی اقدام کرو. بانی دارالعلوم دیوبند حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی کے ذہن میں ایک چیز تھی کہ آج ہمارے ہاتھوں سے اقتدار گیا ہے، ہو سکتا ہے یہ کل واپس آ جائے، لیکن اگر خدا نہ خواستہ دین ہمارے ہاتھ سے نکل گیا تو پھر یہ واپس نہیں آئے. چنانچہ اسی فکر کو لے کے دارالعلوم دیوبند کا قیام عمل میں آیا. ڈاکٹر محمود غازی صاحب جو پاکستان کے ایک بہت ہی پرومیننٹ اسکالر، بہت ہی معروف اور مستند عالم شمار کیے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ابھی چند سال قبل ان کی وفات ہو گئی. انہوں نے لکھا کہ میں ایک مرتبہ لاہور مجلس میں تھا تو لاہور ہائی کورٹ کے پروفیسر وہ جسٹس عبدالحمید صاحب بھی اس میں موجود تھے. جسٹس عبدالحمید صاحب نے وہاں موجود ایک عالم دین جن کا لاہور ہی نہیں بلکہ پورے پاکستان کے اندر بہت ہی ایک بلند مقام سمجھا جاتا تھا، ان سے ایک سوال کیا
कि मौलाना मेरा एक सवाल है और सवाल ये है कि एक इस्लामिक स्टेट के एस्टेब्लिशमेंट के लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या हो सकती है। अल्फाज ये थे, मौलाना समझे। उन्होंने कहा कि मेरा पूछने का मंशा यह है कि एक इस्लामी रियासत के कयाम के लिए मिनिमम तकाजे क्या हो सकते हैं। मौलाना तब भी नहीं समझे। तो डॉक्टर महमूद साहब कहते हैं कि मुझे एकदम ये ख्याल हुआ कि मौलाना हालांकि इसका जवाब जानते हैं लेकिन मौलाना इस बात को सवाल को समझ नहीं रहे। अगर मौलाना ने इसका कोई जवाब नहीं दिया तो ये तबका जो है ये और ज्यादा मुतनफिर हो जाएगा और उलमा से दूर हो जाएगा। तो चुनाचे उन्होंने आगे बढ़ के कहा कि शायद आपका इशारा जो है दारुल इस्लाम और दारुल हज से। कहने लगे जी हाँ, मेरा मंशा यही है। अब मौलाना संजय और मौलाना ने उसका बड़ा मुदल्लल जवाब दिया। वजह क्या थी कि वो उस उसूल से, उस तकाजे से वाकिफ नहीं। वो पुरानी इस्तलाह तो जानते थे, उसका जवाब भी जानते। तो हर दौर के तकाजे होते हैं। मुगल दौर के अंदर फारसी जबान को हुकूमत की सरपरस्ती हासिल थी। चुनाचे फारसी का दौर दौरा था, उर्दू का दौर दौरा था। चुनाचे आज भी आपने देखा होगा कि अदालतों के अंदर जो पुराने कागजात निकलते हैं तो अदालत उनको भेजती है तर्जमा करने के। आज भी हमारे मुल्क के अंदर समझिए कि 60-70 साल से ऊपर के बूढ़े लोग जो हिंदू हुए वो हिंदी नहीं जानते, वो उर्दू ही जानते हैं, उसके तराजिम करके भेजते हैं। तो हर दौर का एक तकाजा होता है। आज का दौर जो है वो इंग्लिश का दौर है। आज अगर आप इंग्लिश नहीं जानते तो आपकी हैसियत माशरे के अंदर वही है कि जैसे उस दौर के अंदर आप इंग्लिश जानते हो और फारसी ना जानते हो। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि मौजूदा दौर के तकाजों को समझा जाए। गुज़िश्ता साल मजलिस मुशावरत के मौके पर यह तजवीज सामने आई और हमारे मोहतरम जनाब अलहाज याकूब साहब, याकूब कुरैशी साहब इस बारे में बड़े बाफिक्र लोगों में हैं। उन्होंने मुझसे निजी मजलिस में भी जिक्र किया कि मदारिस के अंदर इंग्लिश का रिवाज होना चाहिए। भारत उनकी इस राय से मैं भी इत्तेफाक करता था लेकिन कोई सूरत ऐसी सामने नहीं थी। अल्लाह का करना कि गुज़िश्ता साल यह तजवीज़ आई और तमाम अराकीन ने उसकी भरपूर तायीद की, चुनाचे उसकी तैयारी की। और मेरा अपना तजर्बा यह है कि कोई भी काम हो, चाहे वो इंफिरादी हो या इज्तिमाई हो, अगर इखलास के साथ, लिल्लाहियत के साथ, पूरे दयानतदारी के साथ किया जाए तो उसके हैरत अंगेज नतायज हमेशा सामने आते हैं। चुनाचे इसकी जिम्मेदारी अजीज मौलाना शरीफ कासमी को सपोर्ट की गई कि इस बारे में जद्दोजहद करें। और अल्लाह का करना और उसका फजल और उसका करम कि अल्लाह ताला ने हमें एक बेहतरीन असातिज़ा इंग्लिश के ताल्लुक से अता फरमाया। मोहतरम जनाब मौलाना आदिल सिद्दीकी साहब और मौलाना सज्जाद साहब, मौलाना जमशेद। लेकिन बहरहाल इन हजरात की मेहनतें वाकई इसमें कोई शक नहीं, बहुत काबिल कद्र हैं और इदारा उनको बहुत कदरदारी की नजर से देखता है। और इंशाल्लाह ये जो कुछ आपने हासिल किया है, जब आप अमली जिंदगी के अंदर पहुंचेंगे तो आपको यह एहसास होगा कि आप इदारे से क्या चीज लेकर निकले। इल्म तो आपको अल्लाह ने अता किया है लेकिन इल्म को बयान करने के लिए, उस इल्म को अपने ख्याल को दूसरों तक पहुंचाने के लिए जिस चीज की जरूरत होती है वो है जबान। इसीलिए ताला ने इसको निशानी कर वक्तिलाफ वलसिलाते को बालमानी को इन नफिजाने के लायात मिला। हजरत थानवी अली रहमत किया तरबियत पर बड़ा जोर होता,
और बड़ा अजीब हो गरीब। एक मर्तबा डाक आई और उसमें बंगाल से खत आया तो वो बावाज बुलंद पढ़ा जाता था। वो बंगाली ने जैसे बोलते ऐसे लिखा भी उसने, और उसने लिखा, हजरत मेरा सौजा मुझ पर हंसता है। उस पर एक साहब ने कि आवाज से कहका निकल गया और उन्होंने कहा कि हजरत ये लगता है कि बंगाली है, मतलब बहुत ही कुछ मजा का खेज अंदाज में उन्होंने ये बात कही। हसद को बड़ी नाकवार गुजरी। उन्होंने कहा कि तुम इस बंगाली का मजाक नहीं उड़ा रहे, तुम अल्लाह की आयात का मजाक उड़ा रहे, क्योंकि अल्लाह ने वाक्तिराबीम ये निशानियां हैं कि आज पूरी दुनिया के अंदर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक और आज से लेकर कयामत तक हजारों लाखों जमाने बोली जाती है। एक मादे तखलीक से पैदा होने वाली मखलूक, एक माँ बाप की औलाद, लाखों लाख जमाने, तो जाहिर है कि ये। लेकिन हर दौर के अंदर एक जबान का, एक दौर था इब्रानी जबान का, एक दौर था दूसरी जबानों का, सीरियानी जबान हुआ करती थी। जबानें आती हैं खत्म हो जाती है, हर दौर का अपना एक तकाजा होता है। जब हुज्जतुल इस्लाम एकेडमी का क्याम अमल में आया तो एक साहब ने अज़राए खुलूसी मुझसे कहा कि काम ये बहुत बड़ा हुआ है इंशाअल्लाह, लेकिन बहुत देर में हुआ है। तो मैंने उनसे कहा, मोहतरम बिल्कुल आप सही फरमाया, लेकिन हर चीज का एक वक्त होता है, हर चीज के लिए रियाजकार अलग होते हैं। हजरत नानौती ने 1857 के अंदर जो कुछ सोचा था वो उस दौर के लिए था। आज अगर हजरत नानौती इस दौर के अंदर आएंगे तो आज वो कामयाब नहीं होंगे। आज आपका दौर है, आज आप कामयाब होंगे। तो मैंने उनसे कहा कि ये तो ऐसा ही है कि अगर हम ये कहें कि दारुल देवबंद का क़याम अगर औरंगजेब के दौर में होता तो ज्यादा कामयाब होता, इसलिए कि उस वक्त मुसलमानों की थी और बहुत बड़ी सल्तनत थी। लेकिन नहीं, उसके लिए यही वक्त मुतय्यन था, यही रिजाले कार मुतय्यन थे। चुनाचे आज हुज्जतुल इस्लाम एकेडमी का क़याम अमल में आया तो उसके लिए यही वक्त मुतय्यन था और यही रिजाले कार मुतय्यन थे। तो आने वाले वक्त के लिए अल्लाह ताला ने आपको मुंतखब किया है, आने वाला वक्त आपका है, आप दाई है, आप मुबल्लिग है, आप इस्लाम के पासबान है, आप इस्लाम के नुमाइंदा है। जब आप दूसरी सोसाइटीज के अंदर जाएंगे तो वहां आपको नाम की हैसियत से कोई नहीं जानेगा, वहां आपको इस्लाम के नुमाइंदे की हैसियत से जाना जाएगा। और जब एक तरफ आपका इल्म होगा जो आपने इस दरसगाह से हासिल किया, एक तरफ आप के लिए जबान इब्लाग होगी, तो आप ये समझिए कि उसके अंदर तासीर तो फिर अल्लाह ताला खुद पैदा करते हैं। इखलास होना चाहिए और इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि वो तासीर भी पैदा होगी और आप मुस्तकबिल के अंदर बहुत कामयाब और नुमाया काम अंजाम देंगे इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह। और अभी हमने वक्त और जगह की किल्लत की वजह से महदूद दाखिले लिए, आगे भी मतलब महदूद ही होंगे। महदूद से मुराद ये कि किसी भी तखस्सुस के लिए ये होता है कि उन शरायत के साथ उन कवायद को और जवाबित को सामने रखते हुए मखसूस और उस जो क्राइटेरिया है उस पर उतरने वाले तलबा को दिया जाए इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह। इससे एक तहरीक पैदा हुई है, न सिर्फ दारुल वक्त में बल्कि मैं समझता हूँ कि ये तहरीक हिंदुस्तान के दूसरे मदारिस में भी असरअंदाज होगी इंशाअल्लाह। बहरहाल आखिर में मैं एक मरतबा फिर अपने तमाम मेहमान करम का बसमी में कल शुक्रगुजार हूँ और मुबारकबाद पेश करता हूँ उन असातिज़ाए किराम को कि जिनकी बदौलत आपको ये ज़बान की ये दौलत और इल्म की ये दौलत हासिल हुई है। अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर अता फरमाए और आपको हर हर मरहले पर हर हर मैदान के अंदर कामयाबियों से सरफराज फरमाए। इन्हीं चंद बातों पर मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدق